हाय गाइस, कैसे हो? सब अच्छे होंगे, आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। सबके लिए नमस्कार, जय बाबा की। आज हम बात करेंगे बायोकॉप BR सिरप की, जो कि खांसी के बढ़िया सिरप है। इससे जो मौसम चल रहा है आजकल, ये ठंड का मौसम चल रहा है, इसके लिए सिरप ये काफ़ी बढ़िया सिरप, बायोकॉप सिरप। इसमें साल्ट हैं, ये साल्ट है इसकी सप्लीमेंट, इसमें ये साल्ट है इसकी। ये काफ़ी अच्छी सिरप होने वाली है। आपकी आपकी फेफड़ों में जो कफ जमा हो, पसीने में कफ जमा हो, दर्द होता है, ये सिरप गुनगुन पानी में 2 ढक्कन लें। और इसकी प्राइस है 162 पौंड 80 रुपये। इसे कंपनी बना रही है गैरमार्क हिमांटस फार्मास्यूटिकल जैंडू हेल्थ केयर के से बना रही है। ये अच्छी सिरप है खांसी में। ये बिना डॉक्टर की सलाह ना लें। ये सिरप खांसी में अच्छी है। बड़ी सिरप है जो कफ सिरप होती है, जो कफ के लिए अच्छी सिरप साबित है।